आ गए हैं दरवे के पास, तो भी यहाँ से एक कुर्सी उठा ली और यहाँ पर रख दी और अब ये चटवट हटाते हैं पहले, उसके बाद खोलेंगे और आज उड़ाएंगे सबसे पहले कबूतरों को। आज बहुत दिनों से उड़ाए नहीं, तो इसे सबसे पहले उड़ाएंगे फिर बाकियों को खोलेंगे। तो इसमें के तो दोनों सफ़ेद वाले जोड़ हमने निकाल दिया, बचा है बड़ा वाला दोस्तों। तो बड़े वाले में सावधानी से निकालना पड़ेगा क्योंकि सफ़ेद वाला बच्चा भी निकल जाता है तुरंत। तो सबसे पहले सफ़ेद वाले बच्चे को ही पकड़ लिया, अब कोई दिक्कत ही नहीं है, अब कोई नहीं निकलने वाला, अब सिर्फ उड़ने वाले निकलेंगे। तो गेट खोल देते हैं, अब निकलो जल्दी जल्दी। ये बैठे हैं ऊपर कबूतर, जिन जिन को उड़ाना है वो सारे कबूतर ऊपर बैठ गए हैं, 6 के 6। अब ये डंडा उठा लेते हैं, इसी डंडे से उड़ाएंगे कबूतरों को। तो ये आगे बाहर, तो उड़ो उड़ो उड़ो, चलो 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 जल्दी जल्दी सारे भागो भागो भागो। तो ये लो सारे उड़ गए। अरे जीरा तो उड़ने का नाम ही ले रहा है दोस्तों, आलसी सा हो गया जीरा भी अपनी मादी की तरह। तो ये लो सारे के सारे कबूतर उड़ गए, 6 के 6। जो कबूतर उड़ रहे थे वो सारे कबूतर उतर गए हैं और कुछ कबूतर नीचे भी आए क्योंकि बाकी कबूतरों को भी खोल दिया है। तो आज की समाप्ति यहीं कर दी। साथ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर देना।